तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। एवन टिक्सन के नए वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है। तो टाइटल और थंबनेल को देखकर तो आप समझ गए होंगे कि इस वाले वीडियो में भी मैं एक गेमिंग पीसी बिल्ड करने वाला हूँ जिसका रेंज होगा 25,000 पहले की तरह। अगर आपने पहले का वीडियो नहीं देखा अभी तक तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, तो जाके जल्दी से चेकआउट कर लो। जैसा कि आप लोग जानते ही हो कि पहले वाले वीडियो में मैंने कोई भी एक्सटर्नल ग्राफिक्स कार्ड यूज नहीं किया था, लेकिन इस वाले वीडियो में मैं जो पीसी बिल्ड करने जा रहा हूँ तो उस वाले पीसी में हम लोग ग्राफिक्स कार्ड देख सकते हैं। यानी कि पहले वाले पीसी से ये पीसी बहुत ही धांसू और तगड़ा होने वाला है। तो जल्दी से आप लोग जो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब वाला बॉम्ब देख पा रहे हो उसे जल्दी से फोड़ के आओ और पास में बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कर देना, क्योंकि जब भी हम ऐसा तगड़ा और धांसू बिल्ड डालेंगे तो पहले ही आपको ये नोटिफिकेशन चला जाएगा और सबसे पहले आप ये देख पाएंगे। तो बिना किसी बगैर के ये वीडियो स्टार्ट करते हैं वही पुराना वाला इंट्रो के साथ। तो देखो गाइस, अगर आज कोई एक्सटर्नल एडिशनल साउंड आता है तो मुझे माफ कर देना, क्योंकि हमारे यहाँ बारिश चल रहा है। तो पहले आते हैं सीपीयू की तरफ। इस वाले बिल्ड में हम लोग i3 ही यूज करने वाला है, लेकिन उसका F वेरिएंट मतलब i3 10105F। तो इस वाले सीपीयू में आप लोगों को कोई इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स लाना पड़ेगा, जैसा कि हम लोगों ने पहले भी बताया था। तो इस वाले सीपीयू का स्पेसिफिकेशन भी बता देते हैं। इस वाले सीपीयू के साथ आपको 4 कोर और 8 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं, जिसका बेस क्लॉक स्पीड है 3.7 गीगाहर्ट्ज और बूस्ट करने के बाद ये आपको 4.4 गीगाहर्ट्ज तक ले जाता है। तो बजट के अंदर ये बहुत ही धांसू सीपीयू है और इसके साथ आप मदरबोर्ड H510 या H410 भी लगा सकते हो। तो गाइस, अब हमें एक्सटर्नल एक जीपीयू लगाना पड़ेगा। तो एक्सटर्नल जीपीयू लगाने के लिए मैं 2 रेकमेंड करूंगा। तो बजट के अंदर जो हम यूज करने वाले हैं वो है एनवीडिया की तरफ से GeForce GT 710। ये आप लोग 730 भी यूज कर सकते हैं। 2GB GDDR5 मॉडल ये आपको Amazon से 4,500 के अंदर मिल जाएगा। तो ये आपका पहला ऑप्शन है। और दूसरा ऑप्शन, अगर आप लोग बजट का थोड़ा इंक्रीज करते हो, यानी 4,000 या 3,500 या 4,000 इंक्रीज करते हो, तो इसके साथ आपको इनविडिया की तरफ से Quadro T400 ये बहुत ही बजट और गेमिंग ऑप्टिमाइज्ड ये जीपीयू आपको देखने को मिल जाएगा। ये बेसिकली गेमिंग जीपीयू नहीं है, 3D रेंडरिंग और एडिटिंग के लिए ये बनाया गया है, लेकिन गेमिंग में ये इतना ऑप्टिमाइज्ड है, मैं क्या बताऊं दोस्त। गेमिंग में ऐसा ऑप्टिमाइज्ड कार्ड मैंने पहले कभी भी नहीं देखा इस बजट की रेंज में। यानी ये आपको Amazon से 8 से 8,500 में मिल जाएगा आसानी से। तो आप लोग इसके साथ जा सकते हैं आराम से। इसके साथ आप लोग कोई भी AAA टाइटल गेम्स 1080p पॉसिबल सेटिंग्स पे खेल पाओगे। तो ये आपको फ्रेम रेट 45 से 60 प्लस लेवल का दे देगा। तो नेक्स्ट आते हैं मदरबोर्ड की तरफ। मैं रेकमेंड करूंगा MSI की तरफ से H510 आप लोग लो, तो जो आपको Amazon से 6,000 के अंदर मिल जाएगा। नेक्स्ट आते हैं रैम की तरफ। रैम आप लोगों को यूज करना होगा ये एडाटा की तरफ से XVG GameX D30 DDR4 8GB की एक सिंगल स्टिक, जो कि आता है 3200 मेगाहर्ट्ज के साथ, और Amazon पे ये आपको 3200 रुपए का ही देखने को मिल जाएगा। गाइस, नेक्स्ट आते हैं स्टोरेज डिवाइस की तरफ। तो स्टोरेज डिवाइस के लिए मैं मिनिमम आपको रिकमेंड करूंगा 120GB का ये SATA SSD, जो कि आता है Zebronics की तरफ से। इसका रीड एंड राइट स्पीड अच्छा खासा आपको मिल जाएगा। 500 का रीड एंड 400 MB का आपको राइट स्पीड देखने को मिल जाएगा, और Amazon पे ये आपको 1499 में मिल जाएगा। तो गाइस, नेक्स्ट पे आते हैं PSU की तरफ, यानी हमारा SMPS की तरफ। SMPS के लिए मैं रिकमेंड करूंगा थर्मलटेक की तरफ से ये लाइट पावर 450 वाट का SMPS, जो कि हमें बहुत ही अच्छा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करता है। Amazon में आप लोगों को ये 1999 में देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, आते हैं कैबिनेट की तरफ। कैबिनेट आपका पूरा धांसू RGB कैबिनेट आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आता है चिपरोनिक्स की तरफ से OMG RGB मिड टावर, जो कि Amazon पे 2,999 का आपको देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, हो गया हमारा पीसी बन के पूरा तैयार। तो टोटल मिला के हमें जो प्राइस देखने को मिला है वो है 25,000 के आसपास। तो बहुत ही बजट वैल्यू फॉर मनी पीसी हम लोग ने बिल्ड कर दिया। अगर आप लोग ये जो कंपोनेंट हम लोगों ने यूज किया वो अगर आप लोग ऑनलाइन लेना चाहते हो तो मेरे डिस्क्रिप्शन पे नीचे Amazon का लिंक है, तो वहां से आप लोग ग्रैब कर सकते हो, या आप लोग ऑफलाइन मार्केट से भी ले सकते हो। तो गाइस, आज के लिए इतना ही। नीचे लाइक करते हुए पास में बेल आइकन को भी ऑल पे सेट करते हुए आज का बकबकन बंद करते हैं। तो टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। नेक्स्ट